हाय फ्रेंड्स, दिस इज़ मी अलीज़ा शाहिद एंड दिस अलीज़ा शाहिद का चैनल। आज मैं आप लोगों के लिए क्ले बनाने लगी हूँ जो कि बहुत नरम होगा, बाहर वालों की तरह होगा और वो इतनी जल्दी ख़राब भी नहीं होगा। ये सिंपल सी ट्रिक है। तो उसके लिए आपको सबसे पहले चाहिए आटा या मैदा। मेरे पास सफ़ेद आटा है इसलिए ज़रा पतला पतला लग रहा है, वरना तो आटा हमेशा मोटा होता है, लेकिन ये सफ़ेद आटा है ना, तो इसलिए पतला पतला सा है। तो ये आटा ले लेने के बाद हमने क्या करना है कि जितना हमें चाहिए ना उतना हम अलग कर लेना है और बाकी सारा हमने अलग कर लेना है। मुझे फ़िलहाल इतना चाहिए, ये जो मैंने रेड प्लेट में रखा है ये मुझे इतना चाहिए फ़िलहाल। और बाकी सारा जो है मैं साइड पर रख लेती हूँ, क्योंकि अगर ज़्यादा पानी डल गया तो उसके अंदर मैं बाकी सारा दाल थोड़ा सा कम कर दूँगी। यहाँ पे हमने कम कर लिया है। अब जो है हम इसके अंदर सबसे पहले हम डालेंगे, पहले हम बिस्मिल्लाह करेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिर हम इसके अंदर डालेंगे पानी और ऑयल। पहले हम पानी डालेंगे बहुत कम, मैंने डाल दिया पानी। अब जो है हमने इसको गूंदना है। ये ऐसे हम गूंद लेंगे। अगर आपको आटा गूंदने नहीं आता ना तो ना गूंदे, क्योंकि बहुत से लोगों में ये देखा आटा गूंदते वक्त ना जिनकी फ़र्स्ट टाइम होती है वो इतना ढेर सा पानी डालते हैं, जैसे कि अम्मी दे देती है ना कि इतना पानी डाल दो, वो सारा एक ही बार में डाल देते हैं। तो ऐसा काम बिल्कुल नहीं कीजिएगा। अपनी बड़ी बहन या बड़ी आपी जो भी होती है, अम्मी होती है, भाई होता है, जो बस जो घर में कुकिंग अच्छी करती हो, अच्छा करता हो या करती हो ना, तो उसको कह दे वो आपके लिए आटा ऐसा गूंद लेगा। अब गूंदे गूंदे ना हमने ऐसा कर लेना है। और जो आटा थोड़ा सा बचा है ना उसके अंदर हमने ऑयल डाल लेना है। ऑयल है मेरे पास आधा चम्मच, बड़ी आधी चम्मच है और छोटी 1 चम्मच है, ठीक है। इसके तरह हम 1-2 घूंट पानी डाल देंगे, ठीक है। ऐसे डाल दिया हमने और इसके ऊपर हम गूंदना शुरू कर देंगे इसको। गूंदते वक्त इस बात का ख्याल रखना है आपको ज़्यादा पानी ना डालें। मैंने डाल दिए गलती से, तो मेरे पास साइड पे खुश्की है, मैं इसके ऊपर डाल सकती हूँ। सारी नहीं डाल देनी, वरना जो आपका आटा होगा ना वो ख़राब हो जाएगा। तो इस बात का ध्यान रखता है। और मैंने आटा लिया हुआ है। अच्छा, आप लोग मैदा ले सकते ले लें, वरना तो आटा इज़ द बेस्ट, क्योंकि आटा तो होता है घर में। और मैंने डालडा यूज़ किया है, आप चाहे तो काला तिल भी यूज़ कर सकते हैं। और हम कुछ इसका फैला देंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे कलर। मेरे पास इंक है तो मैं इंक डाल देती हूँ। अच्छा, मेरा एक हाथ होली हो गया और एक हाथ से मैंने मोबाइल पकड़ा, तो मैं वीडियो रोक के डाल रही हूँ, आप उस तक देख लें। तो मैं वीडियो रोकती हूँ, उसके बाद आप लोगों को बताती हूँ। तो अच्छा, जब मैंने आप लोगों के पास अभी वीडियो छोड़ी थी ना, सफ़ेद था आटा, उसके बाद मैंने क्या किया ना, थोड़ी सी इंक डाल दिया और इंक पतली है, मतलब कि मेरा आटा तो सफ़ेद आटा था और सफ़ेद आटा होते ही पतला है। तो इंक को पतला करने के लिए मैंने उसके अंदर थोड़ा सा पानी डाल दिया। तो वो अगर आप लोग को लाल आटा या किसी और किस्म का आटा ना, तो इंक को पतला ना कीजिएगा अगर आप इंक डाल रहे हैं तो मैंने इंक को पतला कर दिया और इसके ऊपर डाल दिया। और फिर जो है हमने कुछ देर तक इसको इस तरह किया और फिर दूसरे हाथ में फेंका, फिर इस तरह किया, फिर दूसरे हाथ में, फिर ऐसे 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 ऐसे, और फिर करते करते कुछ इस तरह का ये नरम सा हो चुका है। फिर मैंने इसको ऑयल में मार लिया, और मतलब कि सारा ऑयल जिस इसके अंदर है वैसे करके सारा निकाल दिया और इसके ऊपर लगा लिया। और बाकी जो आटा था वो मैंने इसके अंदर ऐसे ऐसे करके सारा लगा लिया। और ये देखिए इसके बाद ये कितना नरम है और कितना मुलायम है, ये देखिए आप। और चिपकता भी नहीं है क्योंकि इसके अंदर हमने ऑयल यूज़ किया। अगर किसी दिन आपका स्लाइम चिपकने लगे ना, तो आप हाथों पर ऑयल लगा लीजिए।
उस और या फिर वैसलीन लगा लीजिएगा। उससे ये होगा कि आपके हाथों पे ये चिपकेगा नहीं। देखिए मैंने ऑयल से बनाया है ना, तो ये देखिए बिल्कुल नहीं चिपक रहा और कितने मज़े का लग रहा है ना, बिल्कुल ब्लू कलर का। मुझे ब्लू कलर पसंद है तो इसलिए मैंने ब्लू कलर बना लिया। आप अगर चावलों का कलर होता है वो वाला यूज़ करते हैं, या फिर कोई भी कलर यूज़ करते हैं, पेंट यूज़ करते हैं पेंट यूज़ कर लें, लेकिन पेंट आप लोग गूंदे वक्त यूज़ कीजिएगा। ये नहीं है कि आप जब बना लें तो उसके बाद पेंट ब्रश से शुरू हो जाए कि बस पेंट कर लें, नहीं फिर वो सारा कलर नहीं होगा। आप जब आपके पास जब आटा होता है ना, जब मैं शुरू में आटा बताया, उसके अंदर ही आप पेंट डाल दें और फिर जो है गूंद दें, फिर सर आपके पास ऐसा हर कोने कोने में आ जाएगा आपके पास रंग। लेकिन मैंने ना इस तरह गूंद के सफ़ेद आटे इसी तरह था मगर सफ़ेद था, तब मैंने इसके ऊपर डाला, लेकिन उसके ऊपर मैंने सही गूंदा भी है इसके बाद, और जितना हो सकता है मैंने सारा डाला है इस तरह। देखिए ऐसे गूंदा मैंने ऐसे, और अभी जाके मैंने हाथ धो लिए हैं और अब देखें कितना अच्छा है। इसके ऊपर मेरे सिर्फ इस पूरे कप में मैंने पानी डाला हुआ था और इतना सा सिर्फ यूज़ किया पानी, और इतना सा ऑयल यूज़ किया है, और 2 ड्रॉप्स इंक यूज़ किए, और देखिए 7 मिनटों में आपका ये बन जाएगा। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, और बताइए, और सुनिए, इसको जो है फ्रिज में रखें या फिर ठंडी जगह पे रखें, वरना ये जो है ये या फिर ख़राब हो जाएगा या फिर इसमें से स्मेल आने लग जाएगी। स्मेल आप जो स्प्रे भी कर सकते हैं मगर फिर भी ठीक है। तो स्प्रे ना कीजिएगा, वैसलीन लगाइए, वैसलीन की खुशबू अच्छी होती है, स्प्रे ज़रा फिर सख्त कर लेगा। तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो देना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। और मुझे तो बहुत सारे कमेंट्स आए थे कि ब्लू कलर का स्लाइम बना के होता है, मैंने स्लाइम बना के बता दिया। तो अगले कमेंट बताएं कि मैं क्या चीज़ बनाऊं, अगर मेरे बस में हुआ मैं बना सकी तो आप लोगों की ज़रूर बनाऊंगी। तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़। अल्लाह हाफिज़ एंड कमेंट मी प्लीज़। 7 मिनट में बन गई, और ये 7 मिनटों में बन गया आपका स्लाइम।